अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत ठीक होंगे, अच्छे होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आप सब लोगों को खुश और सलामत रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मैं आज इस व्लॉग में आपके साथ अपने गांव का मौसम और आब व हवा के हवाले से कुछ बातें शेयर करने जा रहा हूं। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि इस व्लॉग को लाजमी आखिर तक लाजमी देखें। और इसके साथ साथ मैं अपने इस चैनल पर आपके सामने अपने गांव का खूबसूरती भी शेयर करने जा रहा हूं, यानी हमारे गांव का क्या खूबसूरती है, इसमें कौन कौन से पल उगता है, सब कुछ मैं आपके सामने अपनी इस चैनल पर शेयर करूंगा इंशाल्लाह। हमारे गांव का मौसम जो है ये कल का मौसम जो था ये बहुत ठंडा मौसम था, क्योंकि कल बारिश हो रही थी और उसके साथ साथ बर्फ़बारी भी हो रही थी। और आज का मौसम जो है ये कल के मौसम की बनिस्बत बहुत अच्छा है, खुशगवार है। और हमारा गांव का आब व हवा जो है ये ठंडा है, यानी इसमें बहुत सर्दी है। हमारे गांव में बहुत सर्दी है। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। अपना रखें बहुत ज़्यादा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।